आज मैं आपको आसाम के खेत दिखाऊँगी। आप देख रहे हैं चारों तरफ इसमें पहाड़ हैं, बड़े-बड़े पेड़ हैं और बीच में है खेत। यहाँ पे जनरली चावल की खेती की जाती है और चावल की यहाँ पे बहुत सारी किस्में उगाई जाती हैं। और यहाँ के रास्ते बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, दोनों तरफ बड़े-बड़े पेड़ होते हैं और चारों तरफ हरियाली बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। पशुओं को यहाँ पर ये एक लंबी रस्सी से बांध के चरने के लिए छोड़ देते हैं और शाम को इन पशुओं को ये लेने के लिए आते हैं। और नदियाँ यहाँ पे छोटी-छोटी बहुत सारी देखने को मिलती हैं। सो वीडियो कैसा लगा? पसंद आया तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।